डिस्प्ले का प्रॉब्लम आना बहुत मतलब मैंडेटरी है। और ये जो है हाथ से गिरा नहीं है, कुछ भी नहीं हुआ है। अपडेट किया, अपडेट के बाद डायरेक्ट ये लाइनिंग आया। तो मैंने सैमसंग से बात भी किया, सैमसंग से मैंने सैमसंग मेंबरशिप लेके बात भी किया। तो वो लोग बोल रहा है कि एस सीरीज में वारंटी आता है 3 साल का, डिस्प्ले रिप्लेस हो जाता है। लेकिन ये जो जेड सीरीज है या तो फोल्ड सीरीज है उसमें नहीं आता है, वारंटी नहीं आता है, डिस्प्ले का तो वारंटी नहीं आता है। तो अभी ऑप्शन एक ही बचता है कि डिस्प्ले चेंज करना। तो मैंने इसको बाहर